हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। हमारे सामने ये एग्जॉस्ट है जो कि बड़ा कूलर में लगता है, मिनी सागर हुआ या बड़े कूलर में लगता है। इसमें दिक्कत ये दोस्तों, ये जो है मोटर जो है पूरी तरह से जाम हो चुकी है। देखो किसी तरह से जो है घूम भी नहीं पा रही है, बहुत इसके अंदर ताकत लगानी पड़ती है। ठीक दोस्तों, तो इसमें क्या दिक्कत है, कम इसके अंदर हम क्या करें या क्या बदलाव होगा जिससे हमारी मोटर एकदम अच्छी हो जाए, हमारी जो वर्किंग कंडीशन में आ जाए। सिंपली देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं, वैसे इससे रिलेटेड मैंने और भी एक वीडियो अपलोड किया है इसी मोटर से ताल्लुक़ से। ठीक दोस्तों, उसके बहुत ही अच्छा जो है रिस्पॉन्स मिला है आपके लोगों के कारण से, तो उसी के अंदर मैं दूसरा नेक्स्ट वीडियो इसका बना रहा हूँ। ठीक दोस्तों, इसमें जाम हो गया है तो सिंपल इसके जाम मिटाने का हम सिंपल दोस्तों करना क्या है, यहाँ पर एक ये डब्बी यहाँ पर ऊपर लगी हुई होती है। ठीक दोस्तों, यहाँ पर 3 बोल्ट लगे हुए होते हैं, तीनों बोल्ट आपको खोलना है। ठीक है फ्रेंड्स, और खोलने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर ये बॉडी के पीछे ये जो कवर होता है दोस्तों, यहाँ पर 1, ये 2 और यहाँ पीछे यहाँ पर 3, इस तरह से इसके अंदर भी जो है 3 बोल्ट लगते हैं। वो तीनों बोल्ट भी आपको खोलने हैं। खोलने के बाद सिंपली दोस्तों आपको ये ढक्कन जो है बाहर इस तरह से जो है इसको ढक्कन जो है बाहर निकालना है। एक हाथ में कैमरा होने की वजह से मैं उसको तरीके से नहीं खोल पा रहा हूँ दोस्तों। वैसे आप अगर 2 हाथों से खोलेंगे तो वो ये इजीली खुल जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारी मोटर खुल चुकी है, जिसके अंदर देखिए आपको दोस्तों एक कैपेसिटर नज़र आ रहा है। ठीक है दोस्तों, इसमें अमूमन इस वाइंडिंग के हिसाब दोस्तों इसके अंदर 6 और 8 एमएफडी का कैपेसिटर लगता है। वैसे इसके अंदर मिटा के दोस्तों 6 एमएफडी का कैपेसिटर लगा हुआ है। ठीक है दोस्तों, इसमें एक जीसी पैटर्न की आती है, उसमें तकरीबन 8 एमएफडी का कैपेसिटर लगता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर एक जो डब्बी हमने आगे से खोली थी बेरिंग वाली, और उसी तरह से एक डब्बी इसके अंदर पीछे भी लगी हुई है, वो भी जो है हमें खोलना है। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से आपको दोनों डब्बियाँ खोल के उनके अंदर जो दोनों बेरिंग्स लगे हुए हैं, ये जो आपको दोनों बेरिंग्स नज़र आ रहे हैं, ये आप दोनों बेरिंग बदल दीजिए, आपकी जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। इस तरह से बेरिंग को कैसे बदलते हैं, कैसे निकालते हैं, कैसे लगाते हैं, इसके बारे में फुल डिटेल में मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है, वो आप प्ले लिस्ट में देख लें, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसके अंदर जा कर के वो वीडियो देख लें, आपको पता चल जाएगा किस तरह से बेरिंग्स को लगाया जाता है। ठीक है, और मान लीजिए अगर आपके पास बेरिंग अवेलेबल नहीं है या कोई कंडीशन है, आप इसी को जो है सही करना चाहते हैं, तो इसके लिए भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया है कि जब हमारी बेरिंग मोटर अचानक रुक जाए तो हम उसको कैसे रिपेयर करें, बिना बेरिंग चेंज ये भी हम मोटर को रिपेयर कर सकते हैं। वो भी मैंने वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। ठीक है, आप उसके अंदर जा कर के वो वीडियो देख लें। एक तो ये वाला आप बेरिंग ऊपर जो लगा हुआ है आपको नज़र आ रहा है, ये बेरिंग आपको चेंज करना है। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा एक बेरिंग पीछे जो डब्बी मैंने आपको बताई है, ठीक है, वो डब्बी इसमें से आपको ये जो दिख रही दोस्तों, इसके अंदर भी 3 बोल्ट आपको खोलने हैं। खोलने के बाद सिंपली आपको इसी तरह एक बेरिंग अंदर नज़र आएगा, वो बेरिंग भी आपको बदल देना है। ये दोनों बेरिंग बदलते ही आपकी मोटर में बिल्कुल आवाज़ भी ख़त्म हो जाएगी और आपकी जो जाम वाली शिकायत है, समस्या है, वो भी दूर हो जाएगी। आई होप दोस्तों आपको चीज़ समझ में आई होगी जो मैंने आपको बताया है, किस तरह से हम अपनी अगर कोई मोटर है जो आवाज़ करती है या जाम होती है तो आप इसको दूर कर सकते हैं। तो लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत